नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं श्री प्रतिष्ठा ग्रामीण आयुर्वेदिक चैनल। दोस्तों, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक खास घरेलू नुस्खा जिसके प्रयोग से आप अपने सर्दी, खांसी, जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आज मौसम के परिवर्तन से सर्दी जुकाम की समस्या होती रहती है और एलर्जी भी होती रहती है, जिसके कारण लोग बहुत सी दवाइयाँ करते हैं जो कि महंगी पड़ती हैं। तो हम आपके लिए लाए हैं घरेलू सस्ता कामगार नुस्खा जिसके प्रयोग से आप अपना जीवन खुशहाल बना सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि ये नुस्खे में है क्या खास। तो आइए नुस्खा बनाने के लिए देखते हैं कि क्या क्या ज़रूरत पड़ता है। तो सर्वप्रथम दोस्तों हम लेते हैं अजवाइन। अजवाइन का नाम आपने सुना है। अजवाइन, दूसरा गुड़, तीसरा दोस्तों हो गया सोंठ। हम ये तीनों को पीस लेंगे दोस्तों, तीनों को महीन पीस लेते हैं। तो हमें लेना है सबसे पहले 10 ग्राम गुड़ लेना है। हमने 10 ग्राम गुड़ ले लिया दोस्तों। फिर जवाइन हमें 5 ग्राम के आसपास पीसी हुई जवाइन, जो कि दोस्तों मैंने पहले से ही पीस रखी है। दोस्तों मैंने 5 ग्राम अजवाइन ले लिया। फिर दोस्तों हम सोंठ लेते हैं। सोंठ आसानी से आपके घरों में मिल जाएंगे। ये लगभग 2 से 2.5 ग्राम लेना है, ज़्यादा सोंठ नहीं लेना है दोस्तों। फिर हमें तीनों को मिला लेना है अच्छे से। हम इसको मिला लेते हैं दोस्तों। इसको हम हाथ से इसका लड्डू बना लेंगे दोस्तों। आप देख सकते हैं कि ये आसानी से मिल गया है दोस्तों। इसको आसानी से मिलने के बाद इसका हमने दोस्तों ऐसा लड्डू हमने तैयार कर लिया। इसको आप देख सकते हैं। इसको रात में दोस्तों खाना खाने के बाद सोते समय इसको मुंह में रख लेना है। मुंह में रखने के बाद इसको दोस्तों छोड़ देना है और पानी नहीं पीना है। ध्यान रहे दोस्तों कि 1 घंटे तक इसमें पानी नहीं पीना है। इसका 2 बार इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, सुबह और रात में। और इससे दोस्तों आपको लगभग 100% लाभ मिलेगा, जिससे कि आप अपना जीवन खुशहाल बना सकते हैं और आप फिजूल खर्ची से भी बच सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।